नमस्ते जी, ये चिराग का कंट्रोल वॉल है। ये दीवार के अंदर लग जाता है और इसमें फ्लो पूरा आता है, फुल बोर है और इसके अंदर ब्रास की बॉल है, ब्रास का हैंडल है, इसका ब्रास का फ्लेंज है और सब कुछ ब्रास है। इसको दीवार के पीछे लगा दीजिए कल को, और इसकी 5 इयर्स की गारंटी है। कल को इसमें बाई चांस बॉल अंदर खराब होती है, क्योंकि हर चीज की लाइफ है, बाई चांस 10-15 साल के बाद भी खराब होती है, हमारे पास बॉल स्पेयर मिल जाएगी और बॉल वो आराम से फिट हो जाएगी। और 5 साल के अंदर अगर खराब होती है तो फ्री रिप्लेसमेंट आपको बॉल फर्स्ट क्लास मिलेगी। और ये रिपेयरेबल होता है सर, और ये फुल प्रेशर अगर कंट्रोल प्रेशर भी कंट्रोल करता है सर। और ये बहुत अच्छी क्वालिटी है, इसमें आधी से लेकर 1.5 इंची तक माल आता है।